Hello, Swati ji. Hi. She is Swati ji and she is from Bangalore. She is suffering from allergy, sneezing allergy. और पिछले 10 दिन से उनका ट्रीटमेंट हमारे साथ चल रहा है हीलिंग पॉइंट एक्यूपंक्चर एंड डाइट क्लिनिक पे, एक्यूपंक्चर और मॉक्सिब्यूशन थेरेपी से। सो वो आपके साथ अपना कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हैं। प्लीज़ स्वाति जी। मेरी एलर्जी, स्नीजिंग एलर्जी काफ़ी पुरानी है। अभी 3-4 साल हो गए तो मैं बहुत बहुत परेशान हूँ। मतलब इट्स लाइक अ साइक्लिक प्रॉब्लम। इट कम्स बैक इन एवरी 4-5 डेज। सो हर चौथे और पांचवें दिन मैं पूरे दिन मतलब छींकती रहती हूँ, मतलब बहुत परेशानी है। सो फाइनली माई मौसी जी रिकमेंडेड हर डॉक्टर करुणा गर्ग एंड दिस प्लेस, बिकॉज उन्होंने भी यहाँ से कुछ ट्रीटमेंट लिया था और वो उनका भी फीडबैक बहुत अच्छा था क्योंकि उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई। तो आई थॉट कि अभी मेरे पास मौका है, मैं यहाँ पे कुछ टाइम के लिए आई हूँ। सो आई हैव कम हेयर और अभी आज लास्ट डे है, आज 10th डे है एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड सेटिस्फाइड एंड आई फील दैट दिस इज आई मीन मेरी प्रॉब्लम जो है एकदम रिड्यूस तो ऑब्वियसली इतनी जल्दी नहीं हो सकती, बट ऑब्वियसली उसकी इंटेंसिटी काफ़ी कम हो गई है। सो आई एम थैंकफुल टू हर एंड एवरी वन who is working along with her. Thank you, Swati ji, for sharing your feedback. Thank you.